अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, उम्मीद है सब ठीक होंगे। दोस्तों, आज जो वीडियो मैं आपके लिए लाया हूँ उसमें है मोहम्मद खान कलोई उस्ताद, और पीछे जो है ये है उस्ताद के छोटे भाई अहमद खान। अभी पीछे है उस्ताद मोहम्मद खान कलोई और आगे अहमद खान कलोई हैं। दोनों भाई हैं, छोटे छोटे बड़े। अब देखते हैं छोटे बड़े क्या कमाल करते हैं। ट्राली फंसा हुआ था, बहुत मुश्किल से दोनों निकाल के जा रहे हैं। दोस्तों, देख सकते हैं उस्ताद अहमद खान मोहम्मद खान ने दोनों ने आसानी से ट्राली निकाल दी बाहर। अभी मैं आखिर में इन दोनों उस्तादों का आपको दीदार कराता हूँ। अहमद खान कलोई और उस्ताद मोहम्मद खान कलोई। आगे है अहमद खान कलोई, पीछे है मोहम्मद खान कलोई जिसकी ट्राली है। दोनों ट्राली के ड्राइवर हैं।